नमस्कार। तो आज हम बनाने वाले हैं आयुर्वेदिक काढ़ा। इसके लिए मैंने यहाँ एक बाउल तुलसी के पत्ते लिए हैं और 5 से 6 लौंग और 8 से 9 काली मिर्च लिए है और यहाँ पर 1 चम्मच खिसा हुआ अदरक और 2 टुकड़े दालचीनी और पानी। तो अपनी कढ़ाई में पानी रख दिए। अब उसमें हम तुलसी के पत्ते ऐड कर देंगे और लौंग और दालचीनी और काली मिर्च और खिसा हुआ अदरक ऐड करने के बाद उसे हम थोड़ा चम्मच से हिला लेंगे। उसे 15 मिनट के लिए ढक देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा बन चुका है। इसका कलर भी ग्रीन हो चुका है। तो अब हम इसे छलनी से छान लेते हैं। तो हमारा काढ़ा तैयार हो चुका है। यह काढ़ा सर्दी खांसी के लिए बहुत यूज़फुल है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को क्लिक करना।